तो फ्रेंड्स, विंटर का सीज़न चल रहा है, सर्दी काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है। तो ऐसे में बजीज पैरेट की कुछ एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत पड़ती है। तो आज की वीडियो में मैं कुछ ख़ास बातें बताऊंगा, दो तीन पॉइंट ऐसे ज़रूरी बताऊंगा जो विंटर के सीज़न में ज़्यादा ठंड पड़े तो हमें ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, और चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को कर दीजिएगा ऑन। दोस्तों, सर्दी काफ़ी ज़्यादा हो रही है, तो ऐसे में हमें ख़ास तौर पर ख्याल रखना होता है बजीज पैरट का, वरना ठंड लगने से, हवा लगने से बीमार हो जाते हैं हमारे बजीज पैरट, जिससे उनकी ब्रीड वगैरह भी ख़राब हो जाती है और कभी कभी हमारे बजीज पैरट ब्रीड से हट भी जाते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो ध्यान रखना होता है, ख़ास बात जो होती है, सबसे पहला जो ज़रूरी मेरा पॉइंट है वो ये है दोस्तों, कि आप डायरेक्ट हवा से हमेशा सर्दी के मौसम में प्रोटेक्ट करा करें अपने बजीज पैरट को। जहाँ पे भी अपने अपने केज और कॉलोनी बना रखी है, तो ध्यान रखा करें, अगर डायरेक्ट हवा आती है सर्दी के मौसम में आपके केज और कॉलोनी के ऊपर, तो उसको कवर करके रखें। थोड़ा सा बस हवा पास होने के लिए जगह छोड़ें, बाकी उसको कवर करके रखा करें। अगर आपके केज और कॉलोनी पे दिन में धूप आती है तो उस जगह से खोल दिया करें, दिन में धूप आने दिया करें। बजीज पैरट पर धूप आती है तो काफ़ी अच्छा होता है, जम्स वगैरह मर जाते हैं केज और कॉलोनी के, और बर्ड्स भी एक्टिव रहते हैं। जो ठंड का असर होता है वो उनका ख़त्म हो जाता है धूप लगने से। और अगर धूप नहीं आती है आपके केज और कॉलोनी के ऊपर, तो आपको डायरेक्ट हवा लगने से प्रोटेक्ट करें। प्लास्टिक की पॉलीथीन जो आती है उसको लगाएं आप, या फिर किसी कपड़े वगैरह से आप कवर करके रखें अपनी केज और कॉलोनी को। तो डायरेक्ट हवा से बचाएंगे तो बर्ड वगैरह बीमार नहीं होंगे, फूल कर नहीं बैठेंगे और सुस्त वगैरह नहीं होंगे। और दूसरा ख्याल जो आपको रखना है दोस्तों, पानी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। काफ़ी भाई के कमेंट आते हैं कि भाई ठंड से हमारे बजीज पैरट बीमार हो रहे हैं। तो भाई, पानी अगर आप रात को रखा रहने देंगे कॉलोनी और केज के अंदर, तो वो रात भर बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, और सुबह को बजीज पैरट उसको पीते हैं तो ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बजीज पैरट बीमार होने लगते हैं। तो आपको करना ये है कि रात को केज में से, अपनी कॉलोनियों में से पानियों को निकाला करें। जब 10-11 बजे आप जो है कॉलोनी के अंदर जाया करें बल्ब वगैरह बंद करने या चेंज करने, तो जो है आप जो है दोस्तों पानी को निकाल दिया करें। देखिए, रात को मैं डेली जाता हूँ, मैं जो है 6 बजे से येलो वाला जो बल्ब होता है 100 वाट का, उसको 11-12 बजे तक मैं ऑन रखता हूँ दोस्तों, ताकि गर्मी बनी रहे केज के अंदर। फिर उसके बाद मैं जाता हूँ रात को बल्ब को चेंज करके नाइट बल्ब लगाता हूँ। रोज़ डेली मैं ये काम करता हूँ, रात को नाइट बल्ब लगाता हूँ और बल्ब को चेंज करके उतार देता हूँ। उसी टाइम पर मैं पानी निकाल देता हूँ अपनी कॉलोनी के अंदर से, और मॉर्निंग में सुबह को गुनगुना पानी करके अपने बर्ड्स को ताज़ी पानी गुनगुना सा जो होता है वो आपको देना होता है। तो मैं भी इस तरह से करता हूँ, डेली चेंज करता हूँ, पानी रात को निकाल देता हूँ, सुबह को रखता हूँ, और रात को केज के अंदर जाकर जो है मैं बल्ब को 11-12 बजे के बाद येलो वाला जो बल्ब होता है उसको हटाता हूँ, नाइट बल्ब लगाता हूँ, ताकि बजीज पैरट सो जाएं रात को। बिल्कुल गुप अंधेरा नहीं करता हूँ, क्योंकि पूरा कवर कर देता हूँ मैं अपनी कॉलोनी को, हवा वगैरह ना आए तो उससे जो है बिल्कुल अंधेरा हो जाता है अंदर, बिल्कुल जो है रोशनी लाइट नहीं जाती है, उससे बजीज पैरट जो है परेशान हो जाते हैं। फीमेल जो है अपने बच्चों को रात में फीड वगैरह नहीं करा पाती हैं। तो मैं नाइट बल्ब लगा देता हूँ रात को दोस्तों, जिससे कि फीमेल अपने चिक्स को फीड वगैरह कराती रहें, उन्हें अपनी मटकियाँ वगैरह नज़र आती रहें, और बजीज पैरट सो भी जाएं, क्योंकि बड़ा बल्ब लगा रहेगा तो वो सो भी नहीं पाएंगे। तो दोस्तों, आपको ये भी करना है कि येलो वाला बल्ब जो होता है ज़रूर अपनी कॉलोनी और केज के अंदर लगाएं। सर्दी ज़्यादा हो रही है दोस्तों, बल्ब जो होता है येलो वाला उसके अंदर से गर्मी निकलती है, उससे जो है कॉलोनी का अंदर टेम्परेचर बना रहता है, ज़्यादा ठंडा नहीं होता, क्योंकि बाहर से आप कवर करके जब अंदर बल्ब जला देंगे तो अंदर गर्माई बन जाएगी, और बर्ड्स जो है बीमार नहीं होंगे, फूल कर नहीं बैठेंगे और सुस्त नहीं होंगे। तो कुछ बातें ये दोस्तों ख़ास तौर पर ख्याल रखनी होती है। और थोड़ा सा जो आप सीड वगैरह दे रहे हैं वो थोड़ा सा गर्म सीड दिया करें, जैसे कि सूरजमुखी के बीज है, थोड़ा सा बाजरे की क्वांटिटी बढ़ा दें। और आप जो है सॉफ्ट फूड में अपने बर्ड्स को जो है मेथी दें,
दोस्तों, और एग फूड भी दे सकते हैं वीक में एक बार। तो ये सब थोड़ा सा ठंड का मौसम है तो विंटर में ख्याल रखना पड़ता है। बजीज पैरट का थोड़ा सा कमज़ोर होता है तो ख़ास तौर पर उसको जो है हमें प्रोटेक्ट करना है सर्दी के मौसम में, ताकि हमारे बर्ड्स बीमार ना हो और ब्रीड वगैरह अच्छी करते रहें। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को कर लीजिएगा लाइक और इजाज़त दीजिए। ओके, गुड बाय।